एक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम मकसुद नदीम है। आज मेरा टॉपरो का टेस्ट है, दूसरा टेस्ट है ये आपका। अच्छा बेटा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप मुझे ये बता दें कि इन पेज को किस कंपनी ने लॉन्च किया है। कॉन्सेप्ट सॉफ्टवेयर, कंसेप्ट सॉफ्टवेयर, इंडियन कंपनी, 1994। 1994। चलें जी, शाबाश, ठीक है, वेरी गुड। स्टार्ट कर दें जी, शाबाश। ये नॉर्मल पर है, जी। ठीक है, शाबाश। अच्छा जी, यस जी, अरकम स्कोर है 42। यस जी, 42 आपका स्कोर है। इस हिसाब से 40 से ऊपर और 50 से कम, तो पैरामीटर के हिसाब से आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है, वेरी गुड, शाबाश।